अपने बाल स्ट्रेट और कर्ल करके बोर हो गए हैं और एक नया और स्टाइलिश ग्लैमरस हेयर स्टाइल ट्राई करना चाहते हैं विद द राइट प्रोडक्ट्स, कीप वॉचिंग। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज राफिया जफर और अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर सब्सक्राइबर हैं तो वेलकम बैक। और अगर आप मुझे पहली दफा देख रहे हैं तो इस चैनल पे आप देख सकते हैं मेरे अपने ट्राइड एंड टेस्टेड ब्यूटी रिव्यूज, DIYs, ब्यूटी हैक्स, प्रोडक्ट रिव्यूज और बहुत कुछ। सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं कैसे अपने बालों को क्रिम करती हूँ और मैं कौन सी प्रोडक्ट्स यूज करती हूँ। क्रिम्ड बालों का हेयर स्टाइल 2019 में बहुत फेमस हुआ था और बहुत सी सेलिब्रिटीज इसको कैरी कर रहे थे और आज तक ये काफी फेमस है। मुझे पर्सनली ये इसलिए बहुत पसंद है क्योंकि जिनके बाल स्ट्रेट है, खासतौर पे मेरी तरह से, उनके पास एक बहुत अच्छा ऑप्शन आ जाता है कि वो अपने हेयर स्टाइल को, अपनी लुक को चेंज कर सकते हैं। क्योंकि क्रिम्ड हेयर आपको एकदम एक बहुत ही स्टाइलिश और ग्लैमरस लुक दे देते हैं और ये ना सिर्फ वेस्टर्न कपड़ों के साथ अच्छे लगते हैं बल्कि बहुत सारे ईस्टर्न कपड़ों के साथ भी ये हेयर स्टाइल बहुत अच्छा लगता है। खासतौर पे वो लेडीज जिनके बहुत स्ट्रेट हेयर हैं जैसे कि मेरे, और हमेशा एक ही तरह से सीधे बाल करके हम बोर हो जाते हैं या फिर हम कर्ल कर लेते हैं, तो ये क्रिम्ड हेयर एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि आपको एक नई लुक ट्राई करने का चांस मिलता है और आप एक बहुत ही डिफरेंट लुक के साथ अपने तमाम गेटअप को कैरी कर सकते हैं। दूसरा क्रिम्ड हेयर का फायदा ये है कि ये आपको एक बहुत ही अच्छा और नेचुरल वॉल्यूम दे सकता है। जैसे कि इफ यू आर प्लानिंग टू हैव अ हेयर बन या आप कोई ब्रेड बनाना चाह रहे हैं और अगर आप सोच रहे हैं कि हमारे पास एक वो गुड वॉल्यूम ऑफ हेयर नहीं है, तो आप अपने बालों को क्रिम करके वॉल्यूम ऐड कर सकते हैं विदाउट एडिंग द एक्सटेंशंस, हेयर एक्सटेंशंस। लेट मी स्टार्ट क्रिम्प माय हेयर और मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं कौन सी प्रोडक्ट्स यूज करती हूँ, द राइट प्रोडक्ट्स के जिनको यूज करके आप अपने इस क्रिम्प्ड हेयर स्टाइल को बहुत देर तक कैरी कर सकते हैं और वो बिल्कुल फ्रेश रहेगा और बहुत नेचुरल और बहुत ही सटल वॉल्यूम देगा आपके बालों को और बिल्कुल भी वे डाउन नहीं होगा। इवन मैं 2 दिन तक इसको कैरी करती हूँ। किन प्रोडक्ट्स को यूज करते हुए चले मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जी। जैसे कि बाल स्ट्रेट करने के लिए आपको स्ट्रेटनर चाहिए, कर्लिंग के लिए कर्लर चाहिए होता है। सिमिलरली बाल क्रिम्प करने के लिए आपको एक अच्छी क्वालिटी का क्रिम्पर चाहिए। अब अच्छी क्वालिटी का मकसद ये है कि वो आपके बालों को डैमेज ना करे। आई सजेस्ट कि आप जिस भी कंपनी, जिस भी ब्रांड का स्ट्रेटनर यूज करते हैं, हेयर ड्रायर यूज करते हैं या कर्लर यूज करते हैं, उसी का क्रिम्पर भी ऑब्वियसली होगा। तो कोई भी रेप्यूटेबल कंपनी का आप क्रिम्पर ले सकते हैं। मैं क्योंकि हेयर अप्लायंसेस मोस्टली विडाल सैसून के यूज करती हूँ तो मेरे पास क्रिम्पर भी विडाल सैसून का ही है और बहुत ही सिंपल टू यूज और इजी टू यूज है। इसमें इस तरह से ऑन एंड ऑफ बटन्स हैं, दीज टू, एंड इट हैज 10 हीट सेटिंग्स। मैं इसको 10 पर ही यूज करती हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि वो आपके बालों को डैमेज नहीं करता और एक अच्छा क्रिम देता है आपको और जल्दी क्रिम हो जाते हैं बाल, तो इसलिए मैं इसको मैक्सिमम 10 पर ही यूज करती हूँ। थिंग इसके आप अपने बालों को इस तरह से दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। अच्छा जी, फर्स्ट थिंग विच आई एम गोइंग टू यूज बिफोर यूजिंग क्रिम्पर ऑन माई हेयर इज दिस हीट रेजिस्टेंट स्प्रे बाय टोनी एंड गाय। आप चाहे अपने बाल स्ट्रेट करते हैं, चाहे ब्लो ड्राई करते हैं या कर्ल करते हैं, कोई भी हीटिंग ट्रीटमेंट करने से पहले मस्ट यू हैव टू यूज द हीट रेजिस्टेंट स्प्रे और हीट प्रोटेक्शन स्प्रे और मिस्ट। मैं क्योंकि मुझे यहाँ पे जिन हेयर स्टाइलिस्ट के पास मैं जाती हूँ उन्होंने मुझे ये टोनी एंड गाय सजेस्ट किया था एंड आई जस्ट लव दिस हीट रेजिस्टेंट मिस्ट क्योंकि अच्छे प्रोडक्ट का मकसद ये होता है कि आपको फील ना हो कि आपने अपने बालों में कुछ लगाया है। तो ये मिस्ट स्प्रे करने के बाद आपको बिल्कुल भी फील नहीं होता कि आपके बालों में कुछ मौजूद है या आपने कुछ स्प्रे किया है। सो दिस इज द best heat protection mist I have used so far and I just love it।
तो मैं अपने बालों को अच्छी तरह से फ्रॉम रूट टू टिप्स इस हीट रेजिस्टेंट मिस्ट को स्प्रे करूंगी। आफ्टर दैट first I'm going to crimp this part of hair. So अच्छा, अब आपको करना ये है कि आप इस तरह से 3-3 इंच की 2-2 इंच की हेयर लॉक्स लेंगे और अपने क्रिम्पर को इस तरह से, अच्छा जी देखें, ये मैंने अपने हेयर लॉक को 2 से 3 इंच की आप हेयर लॉक लेंगे और आपने उसको क्रिम्प किया। आफ्टर क्रिम्पिंग मैं एक स्प्रे करूंगी हेयर स्प्रे का। फॉर द हेयर स्प्रेज आई यूज लॉरियल एलनेट सैटिन स्प्रे फॉर एनी काइंड ऑफ हेयर स्टाइल, क्योंकि ये आपके हेयर स्टाइल्स को बहुत ही नेचुरली होल्ड करता है। हेयर स्प्रे हमेशा वो चूज करना चाहिए जो आपके बालों में बिल्डअप ना करे और आपके बाल ऐसे फील ना हो कि बहुत सारे हेयर स्प्रे ऐसे होते हैं कि आपको फील होता है कि आपने कलफ लगा दिया बालों में। तो खास तौर पे क्रिम्ड हेयर या कर्ल हेयर के लिए कोई भी ऐसा हेयर स्प्रे बिल्कुल भी यूज नहीं करें। द थिंग इज कि जब आप एक एक पार्ट लेकर, जब आप एक एक हेयर लॉक लेकर हेयर स्प्रे करते जाएंगे तो इट मीन्स कि आप यू आर गोइंग टू यूज अ गुड क्वांटिटी ऑफ हेयर स्प्रे। तो हेयर स्प्रे अच्छी क्वालिटी का होगा तभी आपका पूरा हेयर स्टाइल एक बहुत ही नेचुरल और सटल लुक के साथ सामने आएगा। अदरवाइज बिल्कुल स्टिफ लगेंगे बाल और ऐसा लगेगा कि आपने कलफ लगाया हुआ है बालों में, और आप खुद भी हाथ फेरेंगे तो आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो प्लीज हेयर स्प्रे should be of good quality to get a really natural and flowy crimped look. अच्छा जी, मैं कंटिन्यू करती हूँ अपने बालों को। मैं इसी तरह से अपने बाल लेकर, मैं इसी तरह से 2-2, 3-3 इंच के हेयर पार्ट लेकर उसको क्रिम करती जाऊंगी और हर दफा जो भी मैं हेयर लॉक क्रिम करूंगी उसमें मैं हेयर स्प्रे करूंगी। आई एम डन क्रिम्पिंग माई हेयर। और कैन यू नोटिस कि ये आपको एक कितना अच्छा वॉल्यूम ऐड करता है बालों में और कितना अच्छा टेक्सचर ऐड करता है, और आपको एक आपकी पूरी लुक को एक कंप्लीटली डिफरेंट और बड़ी ही स्टाइलिश और ग्लैमरस सी लुक दे देता है। द थिंग इज कि देखिए, क्योंकि मैंने हालांकि बहुत ज्यादा हेयर स्प्रे यूज किया है, लेकिन स्टिल आई एम एबल टू पास थ्रू माई फिंगर्स वेरी इजीली। और यही खास बात होती है किसी भी अच्छे हेयर स्प्रे की कि वो आपके बालों को स्टिफ नहीं करता या उनको कलफ नहीं लगाता और आपके बालों को एक बहुत ही नेचुरल वे में स्टाइल करता है और आपके स्टाइल को होल्ड करता है। आफ्टर क्रिम्पिंग माई हेयर आई एम गोइंग टू यूज दिस लॉरियल रूट लिफ्टिंग हेयर स्प्रे। You know, crimping is all about adding volume and that glamour in your hair. तो इससे आपकी रूट्स को एक बहुत ही मजे की लिफ्ट मिलती है। एंड आई जस्ट स्प्रे इन माई रूट्स। After using that root lifting hair spray by L'Oreal, I am using Batiste ड्राई शैम्पू। ड्राई शैम्पू जो है वो हमेशा बाल ऑयली होने से पहले इस्तेमाल करना चाहिए।
ऑल्दो अगर आपके बाल ऑलरेडी ऑयली हैं और आपको इंस्टेंटली कहीं जाना है तो आप ड्राई शैम्पू करके अपने ऑयल को बहुत हद तक खत्म कर सकते हैं अपने बालों से। लेकिन ड्राई शैम्पू इस्तेमाल करने का राइट मोमेंट वो होता है जब आपने कोई हेयर स्टाइल बनाया है, तो आप उसी वक्त अपने बालों को ड्राई शैम्पू का स्प्रे कर दें, ताकि आपके बालों में, अगर आपके बाल ऑयली हैं और आपके बालों में जल्दी ऑयल आ जाता है तो वो ड्राई शैम्पू काफी हद तक उस ऑयल अपीयरेंस को डिले कर देता है और आप काफी हद तक अपने हेयर स्टाइल को मेंटेन कर सकते हैं। मैं बैटिस्ट का ड्राई शैम्पू यूज करती हूँ और मैं इसका क्लीन एंड क्लासिक फ्लेवर ही इस्तेमाल करती हूँ। इसकी और बहुत सारी दूसरी टाइप्स भी हैं, लेकिन बिकॉज आई जस्ट लव दिस वन, इसकी कोई स्मेल नहीं होती। और द बेस्ट थिंग अबाउट बैटिस्ट इज कि ये आपके बालों को बिल्डअप नहीं देता। आपके बालों में आप मोस्टली ड्राई शैम्पूज करने के बाद ऐसे फील होता है कि आपने कुछ व्हाइट सा अपने बालों में लगाया हुआ है, तो ये फौरन ही डिसअपेयर हो जाता है आपके बालों से। ये कोई बिल्डअप नहीं छोड़ता आपके बालों में और आपको एक बहुत ही जबरदस्त किस्म का ऑयल कंट्रोलिंग इफेक्ट मिल जाता है। तो आई एम गोइंग टू स्प्रे। अच्छा, ड्राई शैम्पू हमेशा रूट्स में स्प्रे होता है क्योंकि जाहिर है ऑयल आपके रूट्स में ही आना शुरू होता है सबसे पहले। तो मैं अच्छी तरह से ये ड्राई शैम्पू अपनी रूट्स में, खास तौर पर इन द फ्रंट करके अच्छा, अभी देखें आपको फील हो रहा है कि ये आपको स्प्रे करने के बाद एक वाइट सा इफेक्ट आ रहा है, लेकिन आफ्टर 2 मिनट्स इफ यू ब्रश योर हेयर और यू जस्ट मूव द फिंगर्स तो ये डिसअपेयर हो जाता है कुछ टाइम के बाद। और ये बहुत टाइम तक आपके बालों को ऑयली होने से कंट्रोल करता है। और इवन इफ अगर आपके बाल ऑयली हो चुके हैं तो ड्राई शैम्पू इज अ वेरी गुड ऑप्शन कि आपको इंस्टेंटली कहीं जाना है और आपके बालों में ऑयल है या ऑयली फील हो रहे हैं, ग्रीसी फील हो रहे हैं, तो आप ड्राई शैम्पू स्प्रे करके बहुत हद तक उस इफेक्ट को खत्म कर सकते हैं और एक फ्रेश शैम्पूड लुक दे सकते हैं अपने बालों को। अब ये तमाम प्रोडक्ट्स यूज करने का मकसद ये था कि ये जो ट्रिम्ड हेयर स्टाइल है ये बहुत टाइम तक मेरा वे डाउन नहीं होगा और बहुत ही नेचुरल स्टाइल में अपनी जगह पे रहेगा। इवन आई कैन कैरी दिस स्टाइल फॉर 2 days। मैं सिर्फ ज्यादा से ज्यादा ये करूंगी कि मैं कुछ और स्प्रे कर लूंगी ड्राई शैम्पू का इफ आई फील कि थोड़ा सा भी ऑयल आ रहा है आफ्टर 1 day। तो विदाउट शैम्पूइंग आई कैन कैरी दिस स्टाइल फॉर ऑलमोस्ट 2 days जब तक मैं नेक्स्ट शैम्पू नहीं करती। Well viewers, this was all about how I trimmed my hair और मैं कौन सी प्रोडक्ट्स यूज करती हूँ ताकि मैं अपने इस हेयर स्टाइल को बहुत देर तक बहुत ही नेचुरल और फ्लोई और वॉल्यूमस वे में कायम रख सकूं विदाउट वेइंग माय हेयर डाउन। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और अगर आपको ये इंफॉर्मेटिव लगी है और अगर आप सोच रहे हैं कि हम ये हेयर स्टाइल ट्राई करने वाले हैं तो प्लीज लाइक माय वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। अपना ख्याल रखिएगा। बाय टिल द नेक्स्ट वीडियो।